अजय में। अरे अजय बकरी 120 में बिक रियल रहा था आईडी ना, से तो आ। ले ली किसी ने। तुझे भाई पता है अजय के कमरे में ये बकरी आ गई थी। बकरी आ गई भाई से कमरे में, अजय कमरे में। अरे अजय, अरे तू भी चौकू की तरह वो बन गया क्या? बेस्ट बात ये वो आवाज देखने कैसे निकल रहा है, बकरी को मक्खी ज्यादा लग रही है। ये बकरी भिन भिना क्यों रही है? एक मक्खी जो बकरी जैसा बनना चाह रही है। हेलो। एंग बकरी आ गई है, तो तुम क्या चाहोगे? अब तुम्हारा दूध ज्यादा आता है बकरी से, अब कंपटीशन हो गया। बकरी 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 चाहिए मेरे जैसे एंग को क्यों काफी चाहिए? इनसिक्योर फील हो रहा है इसके आने के बाद। को। नहीं एंग तुमने हाँ। एक ही बोला तुम्हें बकरी चाहिए, क्या क्या चाहते हो तुम? भाई बकरी के साथ भाई जो क्या मजा आता है वो किसी के साथ नहीं आता।